अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज हम अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं। आज हमने बनवाना था ट्रैफिक लाइसेंस, जिसके ऊपर लाहौर में बहुत ज़्यादा सख्ती हुई है। तो हम लाइसेंस बनवाने के लिए निकलते हैं। दोस्त साहब मशवरा कर रहे हैं कि लाइसेंस यार कहाँ पे बनवाएं। तो दोस्त ने ये कहा कि लिबर्टी जाते हैं। लिबर्टी में जो है ऑफ़िस बहुत अच्छा बना हुआ है, डेकोरेशन वगैरह भी बहुत अच्छी हुई है। तो वहाँ पे जाके हम जो है बाइक का लाइसेंस वगैरह जो है वो बनवा लेते हैं। तो मैंने कहा ठीक है। हम इम्तियाज़ मॉल बैठे हुए थे। इम्तियाज़ मॉल के बाद बैठे हुए थे तो हमारा प्लान बना है चलो ठीक है आज तो हम लाइसेंस बनवा ही लेते हैं, क्योंकि ट्रैफिक चालान से बचने के लिए, क्योंकि 5,000 रुपये उसका चालान है। अगर आपके पास वो 5,000 चालान देने से बेहतर है कि बंदा लाइसेंस ही बनवा ले। तो हम जाते हैं परमानेंट लाइसेंस बनवाते हैं। तो इस टाइम हम गुलशन रावी से गुज़र रहे हैं, लाइसेंस बनवाने के लिए निकल पड़े हैं हम। यकीनदार बड़ा मुख्तलिफ है। गवर्नमेंट की जगह थी जो इस्लामाबाद वाला जो मनाल है ना, गवर्नमेंट की जगह थी, इसलिए वो बंद कर दी। जी तो हम पहुंच चुके हैं, टोकन हमने ले लिया है। तो अब हम अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे हैं। मरीम नवाज़ ने बहुत अच्छा ये सेटअप बनाया है यहाँ पे। तहम्मुल से आप बैठे हैं, अपनी बारी का इंतज़ार करें। एसी वगैरह लगा हुआ है, चिल माहौल है। तो अब इंतज़ार करेंगे अपनी बारी का, फिर जाके पहले लर्नर बनेगा, फिर जाके जो है दूसरा अगला प्रोसेसर शुरू होगा। जी तो अब आज हम टेस्ट देने आए हैं हमें लाइसेंस का देखते हैं क्या बनता है। मकबरा बनेगा यहाँ पे। पिता ही पहले बारी आ जाए आपकी। ये देखो इधर बारी ईसा भाई टेस्ट देने आए मैं आज। वो एक भाई गए तो वह देखो क्या बनता है। कोई बात नहीं, ड्रिफ्ट मारेंगे। ड्रिफ्ट आपने मैंगो मारनी है, बाइक से आपसे हैंडल नहीं मुड़ता। मारेंगे, फ्रंट में मारेंगे। सबसे पहले सीट बेल्ट, उसके अलावा और भी काम नहीं। सीट बेल्ट आपने लागू